Shalom. Shalom. Praise the Lord. परमेश्वर की स्तुति हो. I greet you all in the matchless name of Lord and Savior Jesus Christ. परमेश्वर के मधुर और मीठे नाम में आप सबका स्वागत है. Once again, I'm very much glad to come before you all with this program. और एक बार से फिर मैं बहुत ही खुश हूँ आप सबके सामने इस प्रोग्राम के साथ. Learn Hebrew. और ये है Learn Hebrew. First of all, I give thanks to our Almighty God. और सबसे पहले मैं अपने महान परमेश्वर को धन्यवाद देता हूँ. And also, I give thanks for all the viewers of your love and your interest in learning of this language and watching this program. और मैं उन सभी दर्शकों का धन्यवाद देता हूँ जो उत्साह से और बहुत ही दिलचस्पी से इस कार्यक्रम को देखते हैं. I really praise God for your feedback that you give to me. और मैं धन्यवाद करता हूँ आपकी फीडबैक के लिए जो आप मुझे देते हैं. It is, you know, how the Lord is blessing you and how the Lord has, you know, enriching in your spiritual life. और कैसे परमेश्वर आपको आशीष दे रहा है और आपके आत्मिक जीवन में उन्नति दे रहा है. Particularly, you know, helping you to understand the word of God in a proper manner. और खास तौर पे परमेश्वर के वचन को सही रूप से समझने के लिए. So once again, I give all glory and honor to our Almighty God. और एक बार फिर से मैं सारी महिमा और आदर उस महान परमेश्वर को देता हूँ. It is just because of His grace and because of His faithfulness that I am able to come before you all and do of this program. और ये केवल उसकी दया और उसका अनुग्रह है कि मैं इस कार्यक्रम के साथ आप सबके सामने आता हूँ. And also, once again, I give thanks for all the people, those who send their feedbacks and suggestions as well as, you know, clarifying of their doubts, you know, by contacting me. और मैं उन सभी दर्शकों का धन्यवाद देता हूँ जो अपने फीडबैक को, अपने SMS को और अपने सुझावों को मुझे भेजते हैं और जो उनके पास कोई भी शंका है उसे दूर करते हैं. Even I thank to the people, those who are watching this program even through this YouTube. और उन सभी दर्शकों का धन्यवाद करता हूँ जो इस कार्यक्रम को YouTube के द्वारा देखते हैं. We have been learning about the consonants in the Hebrew language. और हम जो इब्रानी भाषा के अक्षरों को सीख रहे हैं. And in that, you know, we are learning about its value and we are learning about its the spiritual message. और हम इसकी गिनती संख्या और इसकी आत्मिक जो उन्नति को देख रहे हैं. Or else, you know, looking at the secrets of each letter that, you know, it is installed in the word of God. और जो परमेश्वर के जो गुप्त रहस्यों को हम इन शब्दों के द्वारा सीख रहे हैं. So we have seen about Aleph. और हमने जो Aleph को देखा था. And then we have learned about Beth. और फिर हमने Beth को सीखा था. And then Gmail. और फिर Gmail. Dalet. Dalet. And Hey. और Hey. Okay, the sixth letter we have been learning, it is the letter which is Wow. और जो छठा अक्षर हम सीखते हैं वो है Wow. So which is the In the Hebrew, we write in this manner. और इब्रानी भाषा में हम उसे इस तरह लिखते हैं. Or else, you know, how we write the letter Wow in the Hebrew language, it is two Wows we write. और इब्रानी भाषा में हम Wow को कैसे लिखते हैं? इस प्रकार है, दो Wow. So it is the two Wows which, you know, that's what, you know, W-A-W, it's a Wow. और W-A-W, जिसका अर्थ है Wow. So that's what, you know, here we see the Wow as well as the letter Wow. और यहाँ पे जो हम दो Wow को देखते हैं. And we, you know, in the last episode, we have learned about the four things. और जो पिछले कार्यक्रम में हमने चार चीजों को देखा था. So the very first thing we have seen, it's the meaning. और जो पहली बात हमने सीखी थी वो था इसका अर्थ. So we have seen the meaning of the vow. और हमने सीखा था vow के अर्थ को. So we have learned that, you know, it is the meaning that we learn, it is the hook. और जो हमने इसके अर्थ को सीखा था वो था hook. Or else we have seen it is picture we get it is of the nail. और या फिर एक कील की तस्वीर. Or else, you know, we have seen it is a matter of connecting the things. और या फिर चीजों को जोड़ना. Or else we have learned it is a matter of adding. और या जोड़ना. Or we have seen it is a matter of water securing the things. और चीजों को सुरक्षा देना. So this is what, you know, we have seen, it's a hook. और यही हमने देखा था जैसे कि हुक और नेल और कील और कनेक्टिंग द थिंग्स और चीजों को जोड़ना और एडिंग और मिलाना. एंड देन वी हैव सीन इट इज अ मैटर ऑफ व्हाट सिक्योरिंग द थिंग्स और चीजों को जो सुरक्षा देना. एंड द सेकंड थिंग दैट यू नो वी हैव सीन और जो दूसरी बात हमने देखी थी. दिस वाव इज वेरी इंपॉर्टेंट कमिंग टू द पॉइंट ऑफ इन द वोवल्स और जो स्वरों में ये वाव बहुत ही महत्वपूर्ण है. So, you know, we have learned that, you know, we get of two long vowels. और हमने हम यहाँ पे दो लंबे स्वरों को देखते हैं. That is, one is about the O as well as the other one is U.
और एक है ओ और दूसरा है यू. सो इट इज द यू और ये है यू. एंड यू नो वी हैव लर्न्ड इट इज कमिंग फ्रॉम द लॉन्ग वॉवल. और हमने सीखा था कि ये लंबे स्वरों से आते हैं. दैट इज वन इज नोन एज द होलेम वाव. और एक है होलेम वाव. एंड अदर वन इज द सुरेख. और दूसरा है सुरेख. सो होलेम वाव होलेम वाव विच इज ओ और जिसका अर्थ है ओ. एंड सुरेख और सुरेख विच इज यू और उसका अर्थ है यू. सो सुरेख विच इज यू और सुरेख वो है यू. एंड द थर्ड थिंग दैट वी हैव लर्न और जो तीसरी बात हमने सीखी थी इन द लास्ट एपिसोड और पिछले कार्यक्रम में. सो इन द हिब्रू लैंग्वेज और इब्रानी भाषा में इट इज ओनली दैट यू नो द वाव हैज ओनली थ्री वर्ड्स. और जो वाव में केवल तीन शब्द हैं. सो व्हाट आर दोस थ्री वर्ड्स और वो शब्द कौन से हैं. वी हैव लर्न इट इज अ पेग. और जो पहला हमने सीखा था पेग यानी कि गांठ बांधना. सो इट इज द पेग दैट वी हैव लर्न्ड इट दिस इज द वर्ड व्हिच हैव बीन यूज्ड इन द ओल्ड टेस्टामेंट. और ये शब्द हमने देखा था कि पुराने नियम में उपयोग होता है पर्टिकुलरली इन द बुक ऑफ एक्सोडस और खास तौर पे निर्गमन की बुक में. वेयर यू नो गॉड हैव सेट टू द पीपल ऑफ इसराइल पर्टिकुलरली थ्रू मोसेस दैट ही हैड एनेबल्ड देम टू मेक दिस टैबरनाकल. और यहाँ पे परमेश्वर मूसा को कहता है इसराइली लोगों के लिए कि वो तंबुओं को बनाएं. द बाइबल वी सी दैट यू नो टैबरनाकल इज द वेरी इंपॉर्टेंट प्लेस फॉर द पीपल ऑफ इसराइल वेयर दे कैन वर्शिप गॉड एंड वेयर दे कैन ऑफर ऑफ देयर सैक्रिफाइसेस. और बाइबल में हम देखते हैं पुराने नियम में कि तंबू जो थे वो बहुत ही महत्वपूर्ण स्थान रखते थे परमेश्वर की आराधना और स्तुति करने के लिए. और जहाँ पे लोग जो चढ़ावे चढ़ाते थे इट इज यू नो ऑफरिंग ऑफ देयर सैक्रिफाइसेस और वो जो अपने बलिदानों का चढ़ावा चढ़ाते थे. आई बिलीव दैट यू नो द पिक्चर ऑफ द टैबरनाकल और मैं विश्वास करता हूँ कि आपको उस तंबू की तस्वीर को जानते होंगे. एंड आई बिलीव दैट यू नो द टैबरनाकल हैज बीन डिवाइडेड इनटू द थ्री सेक्शंस और आप जानते होंगे कि उस तंबू को जो तीन भागों में बांटा जाता था. इट इज द कोर्टयार्ड और वो था कोर्टयार्ड. एंड देन द होली प्लेस और फिर जो पवित्र स्थान. एंड द मोस्ट होली प्लेस और फिर जो महापवित्र स्थान. सो इट्स द कोर्टयार्ड और एक था आंगन. एंड देन यू नो वी सी अबाउट द होली प्लेस और फिर पवित्र स्थान. एंड द मोस्ट होली प्लेस और महापवित्र स्थान. एंड आई बिलीव दैट यू नो इन द मोस्ट होली प्लेस और आप शायद जानते होंगे कि वो जो महान पवित्र स्थान था. एंड देयर यू नो द लॉर्ड सेट द मोसेस टू मेक द आर्क ऑफ द कवेनेंट और वहां पे परमेश्वर ने मूसा को कहा कि वो वाचा की वेदी को बनाए. एंड देयर यू नो विदिन दिस आर्क ऑफ द कवेनेंट वी सी द लॉर्ड हैड सेड हिम टू कीप ऑफ द थ्री थिंग्स और वहां पे परमेश्वर ने कहा कि उस वाचा के संदूक में वो तीन चीजों को रखे. यू नो दैट्स व्हाट यू नो वी सी इट इज द मन्ना और वो था मन्ना. द बडिंग रॉड ऑफ एरोन और एरन की जो लाठी. एंड द टू टैबलेट्स व्हिच इज द 10 कमांडमेंट्स और जो 10 आज्ञाएं. एंड सो दिस इज व्हाट द थ्री द लॉर्ड हैड केप्ट और ये तीन चीजें थी जो उसमें रखी गई. नो व्हाई आई एम टेलिंग यू दिस थिंग और क्यों मैं ये बातें आपको बता रहा हूँ. बिकॉज द थ्री वर्ड्स द वेरी फर्स्ट वर्ड इट इज द पेग व्हाट यू नो द पेग वेयर वी गेट द मीनिंग ऑफ द हुक और नेल वेयर इट इज यूज इन द टैबरनाकल. और ये जो तीन शब्द हैं जहां हम पेग को पाते हैं वहां पे हुक नेल और चीजों को जोड़ना. सो दैट्स व्हाट इन द टैबरनाकल there you know it is used for the connecting the things aur jab tambu ko banate the wahan cheezon ko joda jata tha or else you know it is there it used to be having the hooks in a where the tabernacle is to be you know set in a order aur jahan pe tambu ko banaya jata tha wahan hook ya nail ka istemal hota tha and even you know the curtains aur pardon ka bhi. And the second word that we have learned aur jo dusra shabd humne sikha tha the word that we have learned it is a word of bazaar और वो शब्द था वजार. सो वजार वजार विच इज यू नो वी जस्ट से हाउ टू राइट द वर्ड वजार और कैसे हम इसे वजार को लिखेंगे. सो द वर्ड वजार टू बी रिटन इन दिस मैनर और वजार को इस तरह से लिखा गया. सो इट इज अ वाव और ये है वाव. एंड देन द कॉमिक्स और फिर कॉमिक्स. एंड ज़ाइन और ज़ाइन. एंड अंडर द कॉमिक्स और उसके नीचे. एंड देन द रेश और फिर रेश. सो एंड नाउ यू मे आस्क मी हाउ टू राइट अबाउट दिस पेक और आप मुझे पूछ सकते हैं कि स्पेक को किसी कैसे लिखेंगे. Again, the peg to be written in a same like how we write the word wow. और wow के समान ही peg को लिखा गया. So it is the writing of the two wows. और ये है दो wow. And where we get the word or to say the word peg. और यहाँ पे हम पाते हैं peg शब्द को. And the meaning it is about the guilty. और इसका अर्थ है कि दोषी होना. And so we have seen that this is a word have been used in the book of Proverbs chapter 1 verse 28.
और ये हम देखते हैं नीति वचन अध्याय एक उसका पद 28 में. And that's what, you know, we have learned the third word we have learned, it is the word of walad. और जो तीसरा शब्द है वो है वलाद. How to write the word वलाद? और उसको कैसे लिखेंगे? So वाव. वाव. And under that comics. और उसके नीचे comics. And लामिद. और फिर लामिद. And under that comics. और उसके नीचे comics. And then write the दालित. और फिर दालित. So वलाद. वलाद. Which means child. और जिसका अर्थ है बच्चा. And we have learned this is a word have been used two times in the Old Testament. और ये पुराने नियम में दो बार उपयोग किया गया. And so the fourth thing that we have learned. और जो चौथी बात हमने सीखी थी. It is the word we see, it is used as a word as a conjunction in the Hebrew language. और इब्रानी भाषा में जो संबोधक को हम देखते हैं. So it is the conjunction. और ये है conjunction. So conjunction where, you know, we see it's the word and in the English grammar. और अंग्रेजी भाषा की जब हम ग्रामर को देखते हैं उसमें हम देखते हैं and को. So we know that the word is the work of the and. और हम जानते हैं कि उसका कार्य क्या है. It is the word of connecting. और ये है शब्दों को जोड़ना. Or it is the connecting of the word. और अक्षरों को मिलाना. Or it is the connecting of the sentence. और या फिर वाक्य को जोड़ना. Or connecting of the paragraphs. और पैराग्राफ को जोड़ना. So and that's what, you know, we see it is the word and in and whereas in the Hebrew language we get the word ve which means and. और इब्रानी भाषा में हम और की जगह में पाते हैं वे को. एंड आई बिलीव दैट यू नो यू ऑल आर अवेयर ऑफ व्हेन वी हैव लर्न्ड दिस कंजंक्शन इन द हिब्रू लैंग्वेज. और मैं आशा करता हूँ कि आप बहुत ही जागरूक होंगे जब हम इस कंजंक्शन को सीखते हैं. और एल्स यू नो आई जस्ट सेड दैट यू नो इन द हिब्रू लैंग्वेज वे इट इज द और द कंजंक्शन इन द हिब्रू लैंग्वेज इट इज अ प्रीफिक्स. और इब्रानी भाषा में ये जो प्रीफिक्स होता है. So which is, you know, adding before the noun. और जो होता है कि नाउन के पहले लगाना. Or else, you know, adding before the verb. और या फिर वर्ब के पहले लगाना. So you know it, this Shiva will be having the different vowel pointings. और शिवा का जो अपना अलग स्वर पॉइंट होता है. So it's for example. और उदाहरण के लिए. If I say that, you know, and mountain. और यदि मैं कहूँ कि and और पर्वत. एंड यू नो देयर आई जस्ट राइट द वर्ड वा आहार. और वहाँ पे मैं लिखूंगा वा आहार. वा आहार. वा आहार. एंड माउंटेन. और जो पर्वत. और एल्स यू नो इफ आई जस्ट यूज द वर्ड मैन एंड वुमेन. और यदि मैं कहूँ कि आदमी और औरत. एंड देन इन यूजिंग ऑफ द वर्ड व्हाट आई राइट द ईश वे ईशा. और वहाँ पे मैं कहूंगा ईश वे ईशा. व्हिच अगेन सेज यू नो मैन एंड वुमेन. और जिसका अर्थ है औरत आदमी और औरत. और else like, you know, we see that, you know, heavens and earth. और या फिर पृथ्वी और आकाश. So, you know, heavens and earth. और पृथ्वी और आकाश. So, you know, there we see that it's a shemaim ve aheretz. और shemaim ve aheretz. So, that's what, you know, we see. It is the word which is used in the matter of connecting the things. और ये है जो उपयोग होता जब चीजों को जोड़ा जाता है. So, it is the hook. और वो है hook. और nail. और कील. और connecting. और जोड़ना. और adding. और मिलाना. And even it is coming to the point of what secure. और सुरक्षा देना. And you know when we look about this vow. और जब हम इस vow को देखते हैं. And this vow always enables us to understand or to see that, you know, where the physical things and spiritual things are joined. और ये हमें दिखाता है कि कैसे आत्मिक बातें और शारीरिक बातें आपस में जुड़ती हैं. That's what, you know, it's like, you know, heaven and earth. और इसीलिए आकाश और पृथ्वी. In the Genesis chapter 1 verse 1. और जब हम पढ़ते हैं उत्पत्ति अध्याय 1 पद 1 में. In the very beginning verse of the Bible. और बाइबल की जो पहली ही आयत है. That is Genesis chapter 1 verse 1. और वो है उत्पत्ति अध्याय 1 पद 1 में. And there, you know, we get the word of vow. और वहाँ पे हम पाते हैं वाव को. That's what, in the beginning God created the heavens and the earth. और आदि में परमेश्वर ने आकाश और पृथ्वी की रचना. And there we see that, you know, you have seen the vision. और वहाँ पे उसने एक दर्शन को पाया. Where, you know, you have seen the ladder which is from the ground to the heaven and where the angels are ascending and descending. और उसने एक सीढ़ी देखी जो पृथ्वी से आकाश तक थी और स्वर्गदूत उसके ऊपर आ जा रहे थे. So, you know, that's what, you know, we see that, you know, where this ladder had connected the heaven and the earth. और वहाँ पे हम देखते हैं कि जो सीढ़ी है वो आकाश से पृथ्वी तक है. So that is the same function which this vow is doing in the Hebrew language. और उसी प्रकार से ये vow अक्षर करता है इब्रानी भाषा में.
So, as I was telling, it is the meaning we get, it is of connecting the things. जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसका अर्थ है चीजों को जोड़ना. So, it is the connecting of the things where the earthly things and the spiritual things got connected. और ये है जो आत्मिक और शारीरिक चीजों को जोड़ना. And that's what I was telling, that heavens and the earth. और इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ कि आकाश और पृथ्वी. Where in the vision or in the dream of Jacob that you have seen, where you know it's connected with the ladder of heaven and as well as he was on the ground. और जैसे कि याकूब ने जो दर्शन देखा, एक सीढ़ी को देखा जो कि आकाश से पृथ्वी तक जुड़ी हुई थी. So where angels are ascending and descending. और जहाँ पे जो स्वर्गदूत उतर और चढ़ रहे थे. Where he have experienced the presence of God. और वहाँ पे उसने परमेश्वर की उपस्थिति का अनुभव किया. Where you know he realized that you know that's the reason you know he gave the name called Bethel. और इसीलिए उसने महसूस किया और उस जगह का नाम दिया बेथेल. So Bethel means. और बेथेल का अर्थ है. So Beth is a house. और बेथ का अर्थ है कि घर. And El it is God. और El का अर्थ है कि परमेश्वर. So that's what you know Bethel. और इसीलिए बेथेल. The full we say that it is a house of God. और जिसका अर्थ है कि परमेश्वर का घर. Where he realized there is the presence of God. और जहाँ पे उसने महसूस किया कि ये परमेश्वर की उपस्थिति है. And he could able to experience it is just because the ladder had brought the connection. और केवल वो उस इसीलिए कर सका क्योंकि उसने उस सीढ़ी को देखा जो कि आकाश से पृथ्वी तक जुड़ी हुई थी. And now we know when we look into the numerical things. और जब हम इसकी गिनती संख्या को देखते हैं. Like you know when I say the word युद्ध है वाव है. और जब मैं कहता हूँ युद्ध है वाव है. So it is like you know युद्ध है वाव है. युद्ध है वाव है. So which is we just say that in the tetragrammaton or else to say in the literal sense. और इस तरह उसे हम कहते हैं. So it is the युद्ध है वाव है. युद्ध है वाव है. And now you know we see that you know वाव is coming here. और वाव जो यहाँ पे आता है. So it is between two है the वाव is there. और जो दो है के बीच में वाव है. And again you know it is the what is the privilege for this वाव that you know it got that it is in the name of the Lord. और इसका कितना ही सौभाग्य है कि ये परमेश्वर के नाम के अंदर है. So it is a योद हे वाव हे. और ये इस तरह है योद हे वाव हे. Now we know when we look into this we get the number of 26. और हम इसको जब देखते हैं तो हम नंबर पाते हैं 26. Now we know when we say about the letter योद what is the number of the योद. और योद का जो नंबर क्या है. Can you check in your book. और क्या आप अपनी नोटबुक में देख सकते okay, हैं. Okay it is the number 10. और उसका जो नंबर है वो है 10. Now what is the number of हे. और हे का क्या नंबर है. Is the number 5. और वो है नंबर 5. And then you know what is the number of वाव. और वाव का कितना नंबर है. It is 6. और वो है 6. And then coming to the हे which is 5. और हे फिर जो है 5. So you know when we calculate and count and we get the number 26. और जब हम इसको जोड़ते हैं तो हम पाते हैं 26 नंबर को. So you know we get the number 26. और हम 26 को पाते हैं. Now I'm just talking about the matter of connecting the things. और यहाँ पे मैं बात कर रहा हूँ चीजों को जोड़ने के बारे में. Okay now we know when you look into the like you know some of the scholars they just say. और कुछ जो विद्वान हैं वो कहते हैं. Like you know when we look into the letter aleph. और जब हम aleph अक्षर को देखते हैं. So you know when we look into this you know some of the scholars they just say that you know it is about the wow. और कुछ विद्वान कहते हैं कि ये wow है. And then you know it is the composed of the two yod. और ये है जो दो yod. Now you know yod where you know what is the meaning of yod. और योद का क्या अर्थ है. You know, I just says that, you know, it is the hand. और योद का अर्थ है हाथ. So it is the hand of God. और ये है परमेश्वर का हाथ. And it is the hand of man. और ये है मनुष्य का हाथ. So in the middle, you know, we see it is the letter or it is the sign of wow, who is the Jesus Christ. और जो हम बीच में देखते हैं वो है wow, जो कि यीशु मसीह को दर्शाता है. So in now again, you see the yod, which is the number 10. और योद को देखें जिसकी गिनती संख्या नंबर 10. And again, it is a number 10. और फिर है नंबर 10. And wow which is 6. और wow वो है 6. So altogether we get the word of 26. और पूरा मिला के हमें मिलते हैं 26 नंबर. So you know 10 और 10 6 और 6 10 10. So altogether it is a 26. और जब हम इसे जोड़ते हैं ये होते हैं 26. And again you know we know that you know from this Yahweh we get the word called I am.
और यावे से ही हम शब्द आयाम को पाते हैं. ओके, इट इज द लॉर्ड और जिसका अर्थ है परमेश्वर. और एल्स नो वी गेट द वर्ड ऑफ जेहोवा और फिर हम पाते हैं यहोवा. जेहोवा मीन्स लॉर्ड और यहोवा का अर्थ भी है परमेश्वर. और एल्स नो फ्रॉम जेहोवा ओनली वी गेट द मीनिंग ऑफ टेलिंग दैट यू नो गॉड एज अ कवेनेंट कीपर. और यहोवा से ही हम कहते हैं कि परमेश्वर है जो वाचा को बांधने वाला है. एंड यू नो फ्रॉम द वर्ड आई एम वी गेट द वर्ड दैट्स व्हाट यू नो व्हेन मोसेस आस्क्ड लॉर्ड व्हाट इज योर नेम. और जब मूसा ने परमेश्वर से कहा कि परमेश्वर तेरा नाम क्या है. सो यू नो ही सेड यू नो आई एम दैट आई एम और परमेश्वर ने कहा मैं हूँ जो मैं हूँ. सो यू नो दैट्स व्हाट यू नो वी सी द वर्ड आई एम और इसलिए हम देखते हैं ये है जो आई एम वेयर इट इज टॉकिंग अबाउट द सेल्फ एग्जिस्टेंट वन और वहाँ पे वो बात करता है अपने आप के बारे में. सो इट इज अ सेल्फ एग्जिस्टेंट वन और वो है स्वयं के बारे में. So that's what you know, existence. और अपने आप को बताना. So you know, God is existed by himself. और परमेश्वर स्वयं के बारे में बताता है. It is nobody had created him. और किसी ने उसको नहीं रचा. Nobody had begotten him. और किसी ने उसको नहीं बनाया. Nobody had gave birth to him. और किसी ने उसको जन्म नहीं दिया. But you know, he is a self-existent one. और वो है स्वयं में अपने आप. So that's what you know, we see, you know, God is used the word of I am. और इसीलिए परमेश्वर के लिए है आई एम. एंड व्हेन यू रीड द गॉस्पेल ऑफ जॉन और जब आप यूहन्ना रचित सुसमाचार को पढ़ते हैं, वी सी दैट यू नो एट टाइम्स दैट जीसस क्राइस्ट हैड क्लेम्ड हिमसेल्फ दैट यू नो आई एम. और वहां पे हम पाते हैं कि यीशु मसीह ने कहा कि मैं हूँ. ही हैड कोटेड इट्स ऑफ एट टाइम्स और उसने वो वहां पे आठ बार ऐसा कहा है. आई एम द लाइट और मैं जीवन की ज्योति. आई एम द डोर और मैं द्वार हूँ. आई एम द शेपर्ड और मैं चरवाहा हूँ. और एल्स यू नो ही यूज द वर्ड ऑफ व्हाट यू नो आई एम द वे आई एम द ट्रूथ एंड आई एम द लाइफ और उसने कहा सत्य मार्ग और जीवन मैं ही हूँ. आई एम द ब्रेड और मैं ही जीवन हूँ. और आई एम द रिजरेक्शन और मैं ही पुनरुत्थान. सो दैट्स व्हाट यू नो वी सी that you know eight times that Jesus Christ had claimed himself as I am aur 8 bar parmeshwar apne aap ko kaha ki main hi hu. Now you know see you know Jesus aur yahan pe dekhe ki Yeshu Masih is in the middle and where you know we see hand of God and the hand of man was you know restored it is through our Lord Jesus Christ aur beech mein hum dekhte hain ki Yeshu Masih hai upar परमेश्वर का हाथ और नीचे जो मनुष्य का हाथ यीशु मसीह के द्वारा जुड़े हुए हैं. डोंट फॉरगेट दैट व्हाट अपोस्टल पॉल हैड सेड इन द सेकंड कुरिन्थियंस चैप्टर 5 और मत भूलें कि पौलुस क्या कहता है दूसरा कुरिन्थियों उसका अध्याय 5 में. नो व्हेन वी रीड देयर यू नो ही सेज दैट यू नो वी हैव अ मिनिस्ट्री और वो वहाँ पे कहता है कि हमारी सेवकाई है. We have a ministry of reconciliation. और हमारी सेवकाई है दूसरों को मिलाने में. And we have a message of reconciliation. और हमारे पास संदेश है दूसरों को देने के लिए. That is what you know, Jesus Christ, he knew no sin. और यीशु मसीह जो पाप को नहीं जानता था. But yet you know he became as a sinner. Instead of you and me. और फिर भी वो पाप बन गया आपके लिए और मेरे लिए. It is to again to restore the fellowship and the image of God. ताकि हमारा मिलाप करवा सके परमेश्वर से. It is to bring the restoration in our life. और ताकि हमारे जीवन में परमेश्वर को ला सके. So that's what you know we see that you know connecting the things where Jesus had connected us everlasting. And eternal Father. और यहाँ पे है चीजों को जोड़ना जब हम देखते हैं कि यीशु मसीह ने हमारे जो जीवन को परमेश्वर के साथ जोड़ा है. So that's you know it connects the heaven and earth. और उसने जोड़ा है आकाश और पृथ्वी को. As it connected you know the ladder between heaven and the earth. और जैसे कि वो सीढ़ी जो आकाश से पृथ्वी से जुड़ी थी. In the same manner that Jesus Christ had connected our hand with the hand of God. और उसी प्रकार से प्रभु यीशु मसीह ने हमारे हाथ को परमेश्वर से जोड़ दिया. Now you know we see the last thing that we see about the vow aur vow ke bare mein jo antim baat hum dekhenge when we look about its the number aur jab hum iski ginti sankhya ko dekhte hain so as I said that you know here it is a number of 6 aur jaise ki maine kaha ki iska jo number hai wo hai 6 now in the bible when we look into the number 6 aur jab hum bible mein dekhte hain is number 6 ko in fact you know when we look in the bible each number gives us a message aur hum dekhte hain ki bible mein har ek number hame ek sandesh deta hai like you know number 1 in the Bible और बाइबल में जो नंबर एक है which is talking about the unity or oneness और वो बताता है एकता के बारे में and number 2 we see that it is a number of division और जो नंबर 2 है वो दिखाता है विभाजन को and number 3 in the Bible we see again it is talking about division in the Bible और जो तीसरा नंबर हमें दिखाता है अलग अलग को
And the four, it is the number of authority that we see in the Bible. और चौथा नंबर जो बाइबल में हम देखते हैं वो हमें दिखाता है अधिकार को. And number five, it is the number called death in the Bible. और बाइबल में जो नंबर पांच है वो मृत्यु को दर्शाता है. And six, it is the number of man. और जो छह नंबर है वो है दिखाता मनुष्य को. So that's what you know when we look into the vow. और जब हम वाव को देखते हैं. Where we see you know where a person is standing where his head is bowed down. और वहाँ पे हम पाते हैं कि एक व्यक्ति खड़ा है जिसका सर नीचे झुका है. So it's the head is bowed down and that's what you know we see the number it is talks about man six. वाव हमें बताता है कि एक व्यक्ति खड़ा जिसका सर झुका हुआ है और ये नंबर है छे जो कि आदमी को दिखाता है. And again you know we see in the Bible six it comes to the point of what where God had created everything by six days. और बाइबल हमें बताती है कि परमेश्वर ने सारी चीजों की रचना की इस तरह छह दिनों में. That's what you know we read in the book of Genesis chapter 1. और यही हम पाते हैं उत्पत्ति अध्याय एक में. It is a God who created all things within these six days. और परमेश्वर ने सारी चीजों की रचना की छह दिनों में. And at the seventh day, God took rest. और सातवें दिन में परमेश्वर ने विश्राम किया. Of course, in the Bible we see seven. It talks about various things that you know which we need to learn. And even the Bible is a full that we see. It is the number seven. और बाइबल हमें नंबर सात के बारे में बताती है जो कि बहुत सारी बातें हैं जो अभी हमें सीखनी है. बट यू नो आई जस्ट लाइक टू टॉक अबाउट नंबर सिक्स. और यहाँ पे हम बात कर रहे हैं नंबर छह की. सो सिक्स इट इज टॉकिंग अबाउट द क्रिएशन वर्क ऑफ गॉड. और नंबर छह बात करता है परमेश्वर के कार्यों की. सो इट इज द गॉड हैड क्रिएटेड ऑल थिंग्स इन द सिक्स बाय द सिक्स डेज. और परमेश्वर ने सारी चीजों की रचना की छह दिनों में. वी सी दैट यू नो सिक्स एंड द होल creation that God had created it is in the sixth day. और सारी चीजों की जो रचना की गई परमेश्वर ने उन्हें छह दिनों में पूरा किया. Now we know if I ask you that you know we are in which day. और यदि मैं आपसे पूछूं कि हम कौन से दिन में हैं. So you may say that okay today is Sunday. और आप कहें कि आज इतवार है. But you know according to the Bible when we see that you know we are in the sixth day. और जब हम बाइबल को देखते हैं तो हम पाते हैं कि हम छठे दिन में हैं. So which is again to say you know 6000 years. और जिसका अर्थ है कि 6000 साल. So you know it is the 6000 years that we are there. और 6000 साल है. Now again you know when we look at this number it always depicts or shows to us the coming of the Lord is very near. और ये नंबर छह हमें दिखाता है कि परमेश्वर का आना बहुत नजदीक है. Because seven is a number of rest. और क्योंकि जो नंबर सात है वो विश्राम का चिन्ह है. So the seventh day is going to come. और सातवां दिन आने वाला है. But before that, now we are at the sixth day and we need to be ready. When the Lord will come, we need to be caught up. और उससे पहले कि जो परमेश्वर का दिन आए हमें तैयार होने की जरूरत है क्योंकि हम छठे दिन में हैं. Because we don't know when the Lord is going to come. क्योंकि हम नहीं जानते कि परमेश्वर कब आएगा. Today that you know what we have learned it is the connecting vow, it is the connecting between God and man. और आज हमने देखा कि जो vow है वो जोड़ता है परमेश्वर और आदमी. So if you have any suggestions, और यदि कोई भी सुझाव आपके पास and feedbacks, और या फिर feedback है, so you can call to me and talk to me if you have any doubt or any you know if you have any suggestions. और आप मुझे call कर सकते हैं यदि कोई भी सुझाव आपके पास हो तो. For today's program. और आज के कार्यक्रम के लिए. So if the Lord wills. और परमेश्वर की इच्छा हुई. And we'll begin with the letter Zion in the next episode. और आने वाले कार्यक्रम में हम Zion से शुरू करेंगे. So may the Lord bless you all. और परमेश्वर आप सबको आशीष दे. And help each one of you. और आप सबकी सहायता करे. Shalom. Shalom.